बाबा छोटे छोटे बच्चे तेरे बाबा अरे हर ताले बजाओ यार, कैसा स्थान बैठो, अच्छा नहीं लग रहा। बहुत बहुत धन्यवाद। समझे, खामोश। उसी के साथ आप लोग ने बाहर जब सुबह होते हैं तो बहुत सारे आपको वॉइस सुनाई देते हैं, है ना? तो सबसे पहले वॉइस क्या सुनाई देता है? फिर चिड़िया की वॉइस, कुछ आवाज ऐसे भी आएंगे। यदि आप आधे समय आपको बहुत अच्छे चीज मिले होंगे, कुत्ते लोग, है ना? यदि उसको कंडा मारो तो वही रात को कुत्ता हो गया तो कैसा लगा? और लास्ट ही बहुत बाकी है, उसमें ट्रेन की वॉइस सुनना है तो एक ताली बजा दो यार, गुंजाइश है हमारी। ट्रेन की वॉइस,